हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। सो पहली बात, मैं आज अपना पहला वीडियो शूट कर रही हूँ मेरे नए फ़ोन से, विच इज़ नॉट सी E3 लाइट। कैमरा क्वालिटी इज़ क्वाइट गुड, बट बहुत ज़्यादा सेटिस्फाइड अब मैं नहीं हूँ क्योंकि पहली बार आज कोई वीडियो शूट कर रही हूँ। दूसरी चीज़ कि इस फ़ोन का अनपैकिंग वीडियो मेरे चैनल पर ऑलरेडी आउट है, सो गो एंड वॉच इट एंड ऑल्सो सब्सक्राइब टू माई यूट्यूब चैनल। आई एम डूइंग अ रियली हार्ड वर्क फॉर ऑल ऑफ़ यू एंड अब अपने ड्रीम पे फाइनली अब मेरी अकल आई है फॉर यूट्यूब। सो प्लीज़ सब्सक्राइब। एंड यहाँ पे फ़िलहाल मैं मेरे बर्थडे का वेन्यू देखने आई हूँ और जुलाई में आता है बर्थडे, मजाक कर रही हूँ, ऐसी घूमने आई हूँ। सो सब्सक्राइब करके जाना।